गुड मॉर्निंग गाइस, सो वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो आज का सीन क्या है बोले तो आज लैला निकाल रहे हैं और लैला निकाल के है ना कहीं और एक छोटा राइड मारते हैं। मॉर्निंग राइड, वीकेंड राइड, सैटरडे राइड आई मीन टू से। एंड ये वीडियो आएगा वेडनेसडे को ऑब्वियस। सो प्लेस का नाम इदुलाबाद है। इदुलाबाद में शायद पता नहीं कहाँ जा रहे हैं। अलंकार करके मेरा एक फ्रेंड है, तो वो आ रहा है एंड उसके थोड़े फ्रेंड्स हैं, तो उन लोग लेके जा रहे हैं। प्लेस का कुछ सीन पता नहीं है, देखते जाते जाते कितना है। और 8-9 तक वापस आ जाएंगे, तो लॉकडाउन का कुछ अच्छा नहीं होना चाहिए। सो अभी तक का सीन ये है, आगे चल के देखते हैं फिर। चलो सिया। सुबह फ्यूल पर आके सनसेट देख कर हम निकल गए थे। तो मैं निकल के इन सब से मिला था, अलंकार एंड उसके फ्रेंड से। एंड हम खटकेसर पे उसके फ्रेंड को मिले थे एंड उधर से फिर हम ये रोड से जा रहे थे। तो अभी फ़िलहाल के लिए तो बस इतना ही था कि है ना कहीं जाना है करके, ऐसे नॉर्मल नेचर वगैरह एक्सप्लोर करके, लोगों से दूर जहाँ पे कोई ऐसा ज़्यादा क्राउड नहीं हो। तो वो सीन था। और ये जो गया उसका फ्रेंड ही था, ऐसा सीन था। तो फिर अब चलो देखते हैं फिर कहाँ जाना है कहाँ नहीं करके। अभी तक का सीन बस इतना ही है, तो फिर आगे मिलते हैं। यहाँ से तो हम बीच में रुके थे एंड बीच में रोकने के बाद डिसाइड हुआ था कि है ना कहीं आसपास में चलते हैं। कि एक फ्रेंड बोल रहा था कि है ना इधर आसपास में है ना एक मूसी रिवर है जो दिखती है, जो मूसी रिवर यूजुअली जो चार मीनार साइड से आती है वो इधर है। तो उधर जाने का प्लान बना। जिस मूसी रिवर की बात कर रहा था वो ये है, ये ब्रिज के नीचे ही है जो ये दिख रहा है ना आपको, छोटा छोटा सा एक स्ट्रीम टाइप। तो यही है मूसी रिवर। तो बहुत हवा चल रही है तो आवाज़ नहीं आ रही होगी, बट फिर भी ट्राई करता हूँ थोड़ा बहुत बोलने के लिए। तो ये प्लेस में जो ये जो दिख रहा है ना वो ये मूसी रिवर है। और ये छोटा सा वाटरफॉल जो राइट साइड पे था, फिर ये एक मंदिर है, ये फिर ये है वाटरफॉल्स, मतलब काइंड ऑफ वाटरफॉल, नॉट एग्जैक्टली अ वाटरफॉल। उधर से निकल गए थे एंड उधर थोड़ा बहुत बातें हुई, गपशप हुई, इधर उधर की बातें की, देन टाइम पास, देन थोड़ा एंजॉय किया वेदर को, सीनरी को। तो अब बारी आती है टाइटल जस्टिफाई करने की। तो मैं जो बोल रहा था ना कहाँ से निकल के कहाँ पहुँच गए, तो वो सीन यही था कि है ना घटकेसर से निकले थे हम और घटकेसर से सीधा रामोजी फिल्म सिटी पहुँच गए, जो बहुत दूर है। तो मतलब रामोजी फिल्म सिटी और घटकेसर दूसरे साइड पे है, और हम कहाँ से कहाँ पहुँच गए थे हमको ही नहीं पता चला। तो ये थी कहानी एक छोटे से सैटरडे राइड की।